हेलो वन, वेलकम टू यूट्यूब चैनल सिविल सर्विस एजुकेशन, जहां आपको यूपीएससी एंड अदर सिविल सर्विस एग्जामिनेशंस रिलेटेड करंट अफेयर्स और भी बहुत कुछ मिलेंगे। आज का हमारा टॉपिक है करंट अफेयर्स ऑफ 10 जुलाई 2021। वीडियो के आखिर में एक मोटिवेशनल कोट भी दिया गया जो जरूर देखें, जो आपके फ्यूचर को ब्राइट और गोल्स को अचीव करने में हेल्प करेगी। पहला पॉइंट, 2 cases of COVID Kappa variant found in UP. 2 cases of the Kappa variant of COVID-19 has been detected in Uttar Pradesh, according to an official statement issued on Friday. So फ्राइडे को एक ऑफिशियल स्टेटमेंट इशू किया गया है कि उत्तर प्रदेश में 2 नए किस्म के कोविड-19 वेरिएंट की केसेस पाई गई है और ये वेरिएंट का नाम दिया गया है कप्पा वेरिएंट। Genome sequence of 109 samples was done at the King George Medical College here in the past few days. So past few days में 109 samples जीनोम सीक्वेंस की गई थी, उसमें से ज्यादातर डेल्टा वेरिएंट ही पाई गई है, लेकिन 2 केसेस ऐसा है जो कप्पा वेरिएंट पाया गया है। नेक्स्ट, who likely to decide on Covaxin node in 4 to 6 weeks? The World Health Organization is likely to take a decision on including Bharat Biotech's Covaxin in its list of vaccine approved for emergency use within 4 to 6 weeks. So, WHO ने ये कहा कि कोवैक्सीन को लेके हम लोग डिसीजन लेंगे 4 to 6 वीक्स के बीच। उसका जो रिपोर्ट है, रिपोर्ट्स को हम लोग एनालाइज करेंगे, उसको ठीक तरीके से देखेंगे और जो थर्ड रिपोर्ट जो आई है, थर्ड फेज ट्रायल का जो रिपोर्ट आया है, उसे भी हम लोग ठीक तरीके से एनालाइज करेंगे। उसके बाद हम लोग डिसीजन लेंगे कि इसे हम लोग अपने इमरजेंसी यूज वैक्सीन के लिस्ट में रखेंगे या नहीं। नेक्स्ट, pregnant women should take vaccine for safety of self and child. Pregnant women should take this COVID-19 vaccine as soon as possible, as we now know that the virus brings along some serious complications, including preterm delivery. So VK Paul, जो नीति आयोग के मेंबर है, उन्होंने कहा कि प्रेग्नेंट वुमेन को जल्द से जल्द कोविड-19 वैक्सीन ले लेना चाहिए, क्योंकि जैसे हम लोगों को पता है कि जो कोविड-19 है वो ज्यादातर और भी कॉम्प्लिकेशंस को साथ में लेके आती है। तो क्या पता प्रेग्नेंट वुमेन को प्री टर्म डिलीवरी के दौरान कोई कॉम्प्लिकेशंस आ जाए, सीरियस प्रॉब्लम हो जाए। सो इस वजह से जो वैक्सीन है वो ले लेना ठीक है। नेक्स्ट, judges should not act like emperors, says Supreme Court. The Supreme Court said on Friday that judges should not behave like emperors and summon government officials at the drop of a hat. So Supreme Court ने अदर जजेस को कहा, हाई कोर्ट के जजेस या दूसरे जजेस को कहा कि आप लोग एम्परर्स के तरह, किंग के तरह बिहेव नहीं कर सकते। आप लोग कभी भी गवर्नमेंट ऑफिशियल को ऐसे ही बुला के परेशान नहीं कर सकते। द एपेक्स कोर्ट सेड दैट देयर वुड बी रिएक्शन if judges cross the line of separation of powers between the judiciary and the executive to call officers in court unnecessarily. So सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अब अगर कोई जज अपने लाइन को क्रॉस किया, जुडिशियरी और एग्जीक्यूटिव के लाइन जो क्रॉस किया, तो उसके खिलाफ रिएक्शन ली जाएगी, और अगर कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल को अननेसेसरीली बुलाया गया तो फिर उसके खिलाफ रिएक्शन ली जाएगी। द एपेक्स कोर्ट प्रिस्क्राइब मॉडेस्टी एंड ह्यूमिलिटी। सो ये कहा गया कि आप लोग मॉडेस्ट रहे और ह्यूमिलिटी बनाए रखे। तो इसका मतलब यही होता है कि अगर कोई गवर्नमेंट ऑफिशियल्स अगर कुछ भी गलत काम करता हो या कुछ भी ऐसा काम करता हो, तो उसके खिलाफ कोई भी जज कुछ नहीं बोल पाएगा। सो सुप्रीम कोर्ट ने ये फिक्स कर दिया कि कोई जज को हक नहीं है कुछ बोलने का। नेक्स्ट, train facilities will affect delimitation in Jammu and Kashmir, says Election Commission of India. The Jammu and Kashmir Elimination Commission will base its final report on the 2011 census and will also take into account the topography, difficult terrain, means of communication, and convenience available while delimiting 7 additional seats of the 83-member Assembly of the Union Territory, besides granting reservation to the scheduled tribe and scheduled caste communities. So जैसे कहा गया था कि 83 मेंबर्स असेंबली सीट जो है उसमें से 7 एडिशनल सीट्स को डेलिमिनेट की जाएगा। सो ये जो डेलिमिनेशन है, ये अब इसका जो फाइनल रिपोर्ट है ये बेस किया जाएगा 2011 के सेंसस के ऊपर, और टोपोग्राफी, डिफिकल्ट टेरेन, मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, कन्वीनियंस अवेलेबल, ये सब के ऊपर डिपेंड करके ये किया जाएगा। और इसके साथ ही साथ शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब की जो कम्युनिटीज है उसको भी रिजर्वेशन दी जाएगी। नेक्स्ट, शताब्दी रेक्स टू बी स्टैंड बाय फॉर वंदे भारत ट्रेन्स।
The railway ministry has decided to deploy Shatabdi Express rakes to run as Vande Bharat Express in the event of the latter suffering a breakdown or unusual late running. So कुछ कुछ टाइम से ये दिखने को आ रहा है कि शताब्दी एक्सप्रेस ब्रेकडाउन हो जा रहा है और ये ज्यादातर लेट रनिंग हो रही है इस ट्रेन की. सो रेलवे मिनिस्टर ने डिसाइड किया कि शताब्दी एक्सप्रेस का जो रेक्स है उसे वंदे भारत एक्सप्रेस में चलाया जाए. 2 rakes of Train 18 model, India's first semi-high speed train rolled out by the integral coach factory, here were later flagged off as Vande Bharat Express on the New Delhi, Varanasi and New Delhi Katra sectors. So ये जो ट्रेन 18 मॉडल जो था फर्स्ट सेमी हाई स्पीड ट्रेन जो इंडिया के लिए बना था इंटीग्रल कोच फैक्ट्री की तरफ से, लेटर उसे वंदे भारत एक्सप्रेस नाम देके उसे चलाना पड़ेगा. नेक्स्ट, Himalayan Yachts to be insured. The high altitude yak feeling the climate change heat across the Himalayan belt will now be insured. So Himalayan yak जो होती है, जो हिमालय में पाई जाती है yak, अब उसे इंश्योर्ड किया जाएगा क्योंकि जो हिमालय बेल्ट में जो क्लाइमेट चेंज हो रही है, जो हीट वहां पे बढ़ रही है, इसकी वजह से जो यैक्स है उसको और ज्यादा परेशानी होने लगी है. तो इसलिए यैक जो है वो बहुत ही कम पाए जाने वाले एनिमल में से एक है, तो उसे इंश्योर करके रखना ही बहुत बेस्ट होगा. द नेशनल रिसर्च सेंटर ऑन यैक at Dirang in West Kameng district, Arunachal Pradesh, has tied up with National Insurance Company Limited for insuring their livestock. So National Research Center on yak जो है वो लोग नेशनल इंश्योरेंस कंपनी के साथ बातचीत की और ये कहा कि आपके साथ हम लोग टाई अप करके हमारी जो लाइफ स्टॉक है उसको इंश्योर करेंगे. नेक्स्ट, IDFC First Bank launches Ghar Ghar Ration Scheme. The IDFC First Bank has launched a unique employee-funded program called Ghar Ghar Ration for its low-income customers who were affected by COVID-19. So IDFC First Bank एक यूनिक एम्प्लॉय फंड जो है उसे लॉन्च किया है जिसका नाम दिया गया है घर घर राशन, और इसके तहत जो लो इनकम वाले कस्टमर्स हैं उनको हेल्प किया जाएगा जो कोविड-19 की वजह से अफेक्ट हुए हैं. Under the Ghar Ghar Ration scheme, the employees of the bank have contributed their personal income to help such customers who are affected by the deadly pandemic. और ये जो स्कीम है ये कोई गवर्नमेंट स्कीम नहीं है, ये उस बैंक के जो एम्प्लॉयज है वो लोग अपने पर्सनल इनकम से कंट्रीब्यूट करके ये स्कीम जो है वो तैयार किया गया है ताकि जो कोविड-19 की वजह से लो इनकम वाले कस्टमर्स उनके जो इफेक्ट हुए हैं उनको ये हेल्प किया जाए. Next, oil prices firm as US inventories decline. Oil prices rose for second day on Friday as data showed a draw in US inventories but were heading for a weekly loss amid uncertainty over global supplies after an OPEC impasse. So oil prices second day भी देखा जा रहा है कि वो rise हो रही है, बढ़ रही है, लेकिन जो वीकली देखा जाए तो वीकली में उसे लॉस दिख रहा है. तो ब्रेंट क्रूड ऑयल जो है उसका फ्यूचर अब देखा गया है कि 36% से वो ऊपर गया है, मतलब 0.5% at $74.48 पर बैरल. और यूएस वेस्ट टेक्सास इंटरमीडिएट फ्यूचर्स देखा गया 54% से ऊपर गया है, 0.7% at $73.48 per barrel. Next, Biden defends Afghan pullout. With US troops almost completely out of Afghanistan and the Taliban making rapid territorial gains in the country, US President Joe Biden said the US was not in Afghanistan for nation-building purposes and that it was for the Afghans to decide their future. Mr. Biden also said the US military mission would conclude by August 31st. So, US troop अफगानिस्तान से जैसे ही बाहर निकाली जा रही है वैसे ही तालिबान जो है वो अपना टेरिटोरियल गेन्स जो है वो ज्यादातर बढ़ाते जा रहा है, अफगानिस्तान को अपने कब्जे में करते हुए आगे बढ़ रही है. सो जो बाइडेन ने कहा कि यूएस सोल्जर्स वहां पे इसलिए नहीं थी कि वो अफगानिस्तान को बिल्ड कर सके, नेशन बिल्ड कर सके, तालिबान के अगेंस्ट वो लोग लड़ सके, इसलिए नहीं थी. वो लोग वहां पे एक मिशन के लिए गई थी और वो मिशन था 9/11 अटैक जो हुआ था उसका बदला लेने के लिए. सो जब वो काम हो चुका है तब उनका वहां रहना कोई काम लायक चीज नहीं है, तो उनको वहां से हटा दिया जा रहा है. अब तालिबान क्या करती है इससे उनको फर्क नहीं पड़ता, ये अफगानिस्तान का फ्यूचर है, ये अफगानिस्तान डिसाइड करेगी. ये अफगानिस्तान कंट्री है, उनका कंट्री है, ये यूएस का कंट्री नहीं है. सो इस पे भी क्रिटिसाइज किया जा रहा है मिस्टर बाइडेन को कि
आप लोग इतनी जल्दी ट्रूप्स को क्यों हटा रहे हो, इसमें क्या प्रॉब्लम है, वहां पे अगर ट्रूप्स को रहते तो अफगानिस्तान के गवर्नमेंट को हेल्प मिलता। लेकिन उनका ये कहना है कि ये अफगानिस्तान का फ्यूचर है और ये उनको ही डिसाइड करना है। Next, Taliban now control 85% of Afghanistan. The Taliban claimed on Friday to be in control of 85% of Afghanistan after seizing key border crossings with Iran and Turkmenistan, following a sweeping offensive launched after the US troop exits. So, तालिबान ने ये कंफर्म किया कि हम लोग अब 85% अफगानिस्तान को कंट्रोल करते हैं। ईरान का जो बॉर्डर है, तुर्कमेनिस्तान का जो बॉर्डर है, वो हमारे कब्जे में है। अब 85% ऑफ अफगानिस्तान हमारे अंडर में है। एंड नेक्स्ट इज इंपॉर्टेंट डेज, और 10 जुलाई का इंपॉर्टेंट डे है नेशनल फिश फार्मर्स डे। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट इज टुडेस कोट, और आज का मोटिवेशनल कोट है, डू नॉट स्पॉइल व्हाट यू हैव बाय डिजायरिंग व्हाट यू डोंट, रिमेंबर व्हाट यू हैव नाउ वाज वंस द थिंग्स यू ओनली होप्ड फॉर। ऐसा बहुत बार होता है कि हम लोगों के पास जो होता है हम उसको ज्यादा अहमियत नहीं देते। हम ऑलवेज वो चीज को अहमियत देते हैं जो हमारे पास नहीं है, जो सिर्फ हम लोग डिजायर ही कर सकते हैं, अफोर्ड नहीं कर सकते। तो जो आपके पास है आप उस चीज को इस्तेमाल करो, आप उस चीज को अहमियत दो। जो आपके पास अभी नहीं है, जो अभी नहीं आया, वो आएगा या नहीं ये आपको नहीं पता, तो उस चीज को इंपॉर्टेंस मत दो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।